करके ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों को करना क्या है, अपने नज़दीकी मार्केट से 10 मुर्गी खरीदना है। आप लोगों को करना क्या है, 8 फीमेल मुर्गी खरीदना है और 2 मुर्गा खरीदना है। देखिए ये जो मुर्गियां है ये आप लोग नज़दीकी मार्केट से भी खरीद सकते हैं या आप लोगों के नज़दीक में जो भी गांव है वहां से भी आप लोग खरीद सकते हैं, या आप लोगों के आसपास अगर कोई मुर्गी बेचता है तो वहां से भी आप लोग खरीद सकते हैं। अगर आप लोग मुर्गियाँ मार्केट से खरीदते हैं तो उस समय आप लोगों को बहुत ही सावधान होना है क्योंकि बहुत सारे जो व्यापारी होते हैं वो क्या होते हैं, जो बीमार मुर्गियां होते हैं वो भी बेचने के लिए लाते हैं। तो ये आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरीके से देखना है कि उन मुर्गियों में कोई बीमार है कि नहीं। अगर वो मुर्गियां संपूर्ण रूप से स्वस्थ है तभी उन मुर्गियों को आप लोगों को खरीदना है।